तो हेलो गाइज़, वेलकम बैक टू आर एडिट्स। आपका स्वागत है गाइज़ हमारे नए वीडियो पे। तो गाइज़ आज हम पिक्सआर्ट में कुछ इस टाइप की फ़ोटो एडिटिंग करने वाले हैं। और गाइज़ अगर चैनल पे न्यू हो तो गाइज़ चैनल को सब्सक्राइब करो। और गाइज़ इस वीडियो में मैंने जितनी भी स्टॉक पिक्चर पीएनजी यूज की है उसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दी है। और इस वीडियो में एंड तक बने रहना, तभी आपको एडिटिंग अच्छे से समझ आएगी गाइज़। और वीडियो को लाइक कर देना गाइज़, और कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको वीडियो कैसी लगी, या कमेंट में आपको कुछ और एक्स्ट्रा टिप देनी है तो गाइज़ वो भी आप बता सकते हैं। तो चलो गाइज़ बिना किसी देरी के हम अपनी वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले गाइज़ आपको पिक्सआर्ट में कुछ इस टाइप की बैकग्राउंड खोल लेनी, जिसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दी ऑलरेडी। ये बैकग्राउंड खोल लेने के बाद हमें गाइज़ एक ग्रीन सरफेस ऐड करना अपने पिक्चर में, ऐड फोटो में जाके। यहाँ पे मैंने ऐड फोटो में जाके ग्रीन सरफेस ऐड कर लिया अपने पिक्चर के लिए, आप देख सकते हैं। और इसे हमें अपने पिक्चर में अच्छे से फिट कर लेना अपनी पिक्चर के अकॉर्डिंग। उसके बाद गाइज हमें फिर से जाना है ऐड फोटो में, और मून का पीएनजी ऐड कर लेना है। और ये पीएनजी ऐड करने के बाद गाइज हमें जाना है ब्लेंड टूल में, और स्क्रीन पे क्लिक करके हमें इस मून को अपने पिक्चर में अच्छे से फिट कर लेना है अपनी पिक्चर के अकॉर्डिंग। तो यहाँ पे मैं अपने मून को फिट कर ले रहा हूँ, आप अपने अकॉर्डिंग फिट कर सकते हैं गाइज। ये यहाँ पे गाइज हमारा मून हो चुका है गाइज अपने पिक्चर में फिट। अब हमें गाइज सिंपली ऐड करना है 2021 का पीएनजी। तो ये मैंने इसकी भी स्काई पीएनजी डाउनलोड कर रखी है। इसे भी हमें ऐड करने के बाद ब्लेंड टूल में जाना है और स्क्रीन पर सेलेक्ट करके इसे अपने पिक्चर में अच्छे से फिट कर लेना है गाइज। उसके बाद फिर से जाना है हमें गाइज ऐड फोटो में, और एक पीएनजी ऐड करनी है स्काई की, नीचे से अपने पिक्चर के नीचे से ऐड करना है गाइज, ताकि वो हमारे ग्रीन सरफेस का जो ग्रास एरिया उस पर अच्छा इफेक्ट आए। ये कर लेने के बाद गाइज हमें जाना है फिर से ऐड फोटो में, और करनी है हमें कार रेसिंग ट्रैक और कार्स की पीएनजी ऐड, जो कि आप पिक्चर में देखा था आपने। यहाँ पे मैंने दोनों कर लिया गाइज ऐड। अब हमें सिंपली जाना है गाइज स्टिकर में, इसे अपने पिक्चर में कार को गाइज अभी हम साइड कर देंगे, और हमें यहाँ पे स्टिकर ऐड करना अपने पिक्चर में। स्टिकर में गाइज यहाँ पे मैं अपने मॉडल का कटआउट ऐड करूँगा। आपको भी अपने मॉडल, ये मैंने गलती से ऐड कर दिया गाइज, आपको भी अपने मॉडल का कटआउट बनाना है और यहाँ पे ऐड कर लेना है उसे। तो यहाँ पे मैं अपने मॉडल का कटआउट ऐड कर रहा हूँ, आप अपना पिक्चर भी ऐड कर सकते हैं, आपको जैसा ठीक लगे। यहाँ पे हमें इसे ऐड कर लेने के बाद अपने पिक्चर में अच्छे से फिट कर लेना है। और हमें कुछ नहीं, अपने मॉडल को और कार रेसिंग ट्रैक को दोनों को अच्छे से फिट कर लेना है। यहाँ पे फिट कर लेने के बाद हमें थोड़ी सी इरेजिंग करनी है। पहले हम कार भी फिट कर लेंगे अपने रेसिंग ट्रैक पे। यहाँ पे मैंने कार को भी कर दिया गाइस फिट। अब हमें यहाँ पे सिंपली अपने मॉडल को सेलेक्ट करना है और उसकी ओपेसिटी कम करनी है। ओपेसिटी कम करने के बाद हमें गाइस सिंपली अपने मॉडल के पैरों के पास से उसे इरेज कर देना है, जहाँ पे से ये रेस ट्रैक का रोड पास हो रहा है गाइस। तो यहाँ पे मैंने अपने मॉडल के पैरों के पास से इरेजिंग स्टार्ट कर दी। आप अपने अकॉर्डिंग इरेज कर सकते हैं गाइस। यहाँ पे गाइज इरेजिंग हो गई है कंप्लीट। अब हमें गाइज यहाँ पे डन कर देना है सिंपली, और हमें जाना है फिर से गाइज ऐड फोटो में, और एक ब्लैक शैडो पीएनजी ऐड करना है हमें यहाँ पे। इसे ऐड कर लेने के बाद गाइज हमें सिंपली इसे अपने मॉडल के पैरों के पास अच्छे से फिट कर लेना है, और इसकी भी ओपेसिटी कम कर देनी है गाइज, और थोड़ी सी इरेजिंग कर देनी है मॉडल के शूज़ पे। तो गाइज यहाँ पे हमारा
पिक्सआर्ट में ऑलमोस्ट एडिटिंग हो चुका है कंप्लीट। अब हमें अपने पिक्चर को सिंपली खोल लेना है गाइस लाइट रूम में। तो यहाँ पे मैंने अपने पिक्चर को कर दिया सेव और मैं अपनी पिक्चर को लाइट रूम में खोल लूँगा गाइस। लाइट रूम में पिक्चर खोल लेने के बाद गाइस आपको जाना है लाइट सेक्शन में और फ़ोटो की एक्सपोजर को 0.20 कर देना है। और गाइस हमें थोड़ी सी कॉन्ट्रास्ट की इफ़ेक्ट भी 27 रखनी है। यहाँ पे मैं 31 कर दे रहा हूँ। इफ़ेक्ट्स गाइस आप अपनी पिक्चर के अकॉर्डिंग ऊपर नीचे कर सकते हैं। यहाँ पे मैं हाइलाइट्स को 4 रख रहा हूँ, शैडोज़ को -12 रख रहा हूँ और वाइट्स को 4 रख रहा हूँ और ब्लैक्स को 6 रख रहा हूँ। सिंपली गाइस जाना है हमें टेम्परेचर सेक्शन में -6 कर देना है टेम्परेचर को। उसके बाद हमें जाना है ब्लू कलर में कलर ग्रेडिंग में जाके यहाँ पे हमें ब्लू कलर सेलेक्ट करके हमें कर देना है ह्यू को -8, सैचुरेशन को +8 और ल्यूमिनेंस को -12। और सिंपली हमें फिर से सेलेक्ट करना है ग्रीन कलर, इसे भी हमें कर देना है ह्यू को +8, सैचुरेशन को -8 और ल्यूमिनेंस को आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। यहाँ पे मैं ल्यूमिनेंस को 19 रख रहा हूँ। सिंपली हमें येलो कलर को सेलेक्ट करना है ह्यू +8, सैचुरेशन -8 और ल्यूमिनेंस को आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। यहाँ पे मैं लेकिन ल्यूमिनेंस को अपनी -29 पे सेट कर दूंगा। उसके बाद सिंपली हमें गाइज यहाँ पे कर देना है डन। हमें जाना उसके नीचे वाले सेक्शन में गाइज हमें थोड़ी सी टेक्सचर बढ़ा देनी है। टेक्सचर को 4 पे कर देंगे +4, क्लैरिटी भी 4 पे कर देंगे गाइज, DH को भी 4 कर देंगे और विंटेज को -30 तक ले जा सकते हैं आप। तो यहाँ पे हमारी एडिटिंग हो चुकी है कंप्लीट यहाँ पे गाइज। अब हम सिर्फ अपने मॉडल के फेस पे एडिटिंग करेंगे थोड़ी सी लाइट रूम में। तो यहाँ पे हमें सेलेक्टिव टूल को सेलेक्ट कर लेना है और अपने मॉडल के फेस पे एक सर्कल ड्रॉ कर लेना है हमें यहाँ पे सिंपली। ये सर्कल ड्रॉ कर लेने के बाद गाइज हमें फिर से जाना है लाइट सेक्शन में। यहाँ पे मैं सर्कल अपने मॉडल के फेस पे अच्छे से ड्रॉ कर ले रहा हूँ। ये कर लेने के बाद सिंपली हमें जाना है लाइट सेक्शन में। एक्सपोजर को 0.16 रखना है, कॉन्ट्रास्ट को 4 गाइज, हाईलाइट्स को 4 और यहाँ पे वाइट्स को भी 6 रख देना है गाइज और ब्लैक्स को -6। तो यहाँ पे हमारी एडिटिंग हो गई कंप्लीट गाइज। वीडियो को लाइक कर देना गाइज और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइज।